बारिश, तबाही और कराची। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जॉन बर्टन की बुक से चंद चीज़ें उठाई हैं मैंने आज। सिंध के रेलवे में मुलाजिम थे, किताब लिखी, किताब में सारा अहवाल पेश किया कि किस तरह से सैलाब का मंज़र था। 1880s की बात हो रही है। ये 80s की कुछ फ़ोटो हैं सदर कराची। Severe flooding hits low-lying areas of Karachi, Pakistan, killing at least 18 people. Many more are reported missing after 16 inches of rainfall in one 24-hour period. Road, air, and rail traffic were paralyzed. Residential districts were evacuated, and some 25,000 persons were homeless. Office buildings and stores were turned into temporary housing quarters. Future outlook: more rain and further flooding. सर नासिर जमाल बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने 1984 की पिक्चर लगाई हुई DHA की अपने ट्विटर अकाउंट में। मतलब 80s में हमारा ये हाल था, ठीक है, 80s में ये हाल था, फिर हमारे हाथ में आ गया, फिर 1984 में भी ये पिक्चर लगी हुई है। तो मतलब उस ज़माने से ऐसा कुछ होता चला आ रहा है पाकिस्तान, कराची में। लेकिन यह कराची लावारिस है, ये लावारिस कराची। हम जैसे थे वैसे ही हैं, जैसे थे वैसे ही हैं और वैसे ही रहेंगे। ठीक है, हमारी ज़िंदगी में बस यही होना है और क्या कह सकता हूँ मैं। बस यही कह सकता हूँ कि हमें इल्म की ज़रूरत है, हमें हर चीज़ से आशना रहना पड़ेगा। और यही कह सकता हूँ, गुजारिश कर सकता हूँ कि हम आपस में इत्तेहाद बर्पा करें। जज़ाकल्लाह।